સુરત મહાનગરપાલિકાની સાઉથ ઝોન બીની ગોર બેદરકારીના લીધે હું ભીંડી બજાર બંગાળી બસ્તીમાં પાછી ભયંકર આગ લાગી સ્થાનિકોના જણાવ્યા મુજબ અહીંના પહેલા તળાવ હતું જેના પુરાણ કરવા માટે બાયોમેડિકલ વેસ્ટ કચરો કેમિકલ કચરો પ્લાસ્ટિક કચરો અને માટી નાખી તેના ઉપર માટી પુરાણ કરવામાં આવી રહ્યો છે અને તેના ઉપર તે જગ્યા ઉપર પ્લોટ પાડી વેચી નાખવામાં આવી રહ્યા છે તો શું આની જાણ સાઉથ ઝોન બી ના અધિકારીઓને નથી चरो विकराल बनी आसपास न घ जाए तो कौन? जी भाई जुम्मा ये कौन सा विस्तार और क्या घटना बनी ये बंगाली बस्ती है और ये सोनारी में आता है उनके पास ये आज की घटना नहीं है ये लगभग आठ दस दिन के अंदर तीसरी बार की घटना है कि यहाँ पर एक सरकारी खाड़ी है या प्राइवेट खाड़ी है जो भी है यहाँ पर यहाँ पे केमिकल या कचरा डाला जाता है और उस कचरे के अंदर कभी भी आग लग जाती है और आजू बाजू में आप देखोगे कि सबके मकान जो है वो कच्चे हैं और ये आग कभी वहां पे अगर पकड़ गई तो ना जाने कितनी जानहानी होगी उसकी कोई गिनती भी नहीं कर पाएगा तो मेरी प्रशासन से एक रिक्वेस्ट है कि जिस तरह से गरीब लारी वाले गले वाले जो सरकारी दबान ऊपर या धंधा करने के लिए जाते जैसे पूरी पूरी टीम निकलती है उसी तरह ये जो गैरकायदे सर या लोगों को जोखम वाला काम जो करते हैं जिससे जानहानी हो सकती है केमिकल या कचरा जो अब कैमेरा अगर मार के दिखाओ तो यहाँ पे कितने हजारों की संख्या में चिंतिया पड़ी हुई है ये पूरी की पूरी सोसाइटी को बर्बाद कर देगी इस तरह से तो मेरी प्रशासन से रिक्वेस्ट है कि इसके ऊपर तात्कालिक एक्शन ले और ये इनके ऊपर जो कायदे की जोगवाई है, जो है उसके ऊपर अमल करे नहीं तो हम लोग गाँव वाले विस्तार वाले आगे सब मिलकर धरना करेंगे और जोन का तालाबंदी का प्रोग्राम करेंगे अब ये तो यहाँ पे इतने सारे कचरे वाले है अगर पुलिस पुरी, प्रशासन या एस एम सी आरोप अधिकारी इन लोगों को पकड़ के जाओ उनको पूछे रात के अंधेरे में काला चोर कौन आता है तो उन लोग ही बताएंगे तो तीसरी बार है। इसके बारे में ये तीसरी बार अगर अब भी हमारी आंखें नहीं खुली तो कचरे के साथ साथ लोग भी जलते हुए नजर आएंगे पिछले दिनों में दो बार बारे में क्या कहना है बस वही कहना है की प्रशासन आंखें खोले वरना हम लोग आंखें खोलने पर आएंगे तो सबको तकलीफ पड़ेगी आप सरकार से क्या मांग कर रहे हैं सरकार से मांग करते हैं कि ईमानदारी से काम करें और ये जो हफ्ता सिस्टम अगर चलता तो बंद कर दे, वरना बहुत जल्दी पब्लिक अपने आप पकड़ेगी और उनको सजा देगी अली खान से विधानसभा इन कांग्रेस प्रमुख कौन सा विस्तार और क्या घटना बनी ये सायरा नगर और सुची नगर है। यहाँ पे दो दिन पहले भी एक आग की घटना बनी थी और आज के लिए डेढ़ दो घंटे से आग की घटना बनी है ये आप लोग देख सकते हो कि यहां पे इनिगल कचरे का व्यापार मतलब तो जो तो तो पुरान हो रहा है और इसकी अर्जी मैंने आज से एक डेढ़ महीने पहले साउथ जोन डी ऑफिस में भी करी थी इसका कोई एक्शन हुआ अभी तक नहीं यह तीसरी बार आग की घटना बनी है तो इसमें कोई जान ही नहीं का नुकसान क्या कुछ मैंने जो अर्जी करी थी उसमें मैंने उल्लेख किया था कि आजू बाजू आप देख सकते हो कि रेसिडेंट सोसाइटी एस एम के अधिकारी मुझे लगता है कि इसमें एस एम के अधिकारी भी मिली भगत है जो इसलिए कोई कार्रवाई करते नहीं है सर यहाँ पे इतने कचरे आते हैं उसके इस बारे में क्या कहना है आपका कचरे के बारे में भी मैंने डेढ़ महीने पहले एक एप्लीकेशन दी हुई है मेरे लीडर पेड के ऊपर उसमें क्या उल्लेख किए थे आप उसमें उल्लेख किया था कि ये इनिगल जो डंपिंग हो रहा है जी इसको तात्कालिकरण ता, पर बंद किया जाए और अगर ऐसा करने में वह समझ रहे कि यूथ कांग्रेस कार्यवाही करेगी लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई उन्होंने की भी नहीं महीना हुआ अर्जी करे हुए अभी तक कोई कार्यवाही नहीं हुई इसके अंदर में आप क्या करोगे अभी आगे अभी ये डेढ़ महीने में अगर इन्होंने कोई कार्रवाई की नहीं है अब दो दिन के अंदर अगर ये कोई कार्रवाई नहीं करते यूथ कांग्रेस साउथ जोन भी ऑफिस में तालाबंदी करेगी अच्छा इसमें जैसे बताया जा रहा है कि इसमें केमिकल डाला जा रहा है कचरे के अंदर जो केमिकल आ रहा है सकते हो कि आप यहाँ खड़े हो आपकी आंखें जल रही है और केमिकल युक्त कचरा ही है जो आँख लगती है उसमें नाम સફ ફાયર ઓફિસર અને સામ કઈ જગ્યાએ એક કંટ્રોલ આર્ટિસ્ટ મુજબ એક ફોલ મળેલો હતો કે ભિંડી બજાર બંગાળી છે એની અંદર તળાવની બાજુમાં કચરામાં આગ લાગી છે અને એવું જણાવ્યું હતું કે ખુલ્લો પ્લોટ છે ઘટના સ્થળે આવતા જોતાં અહીંયા કેમિકલ અને કચરો ભેગો હતો અને એ તળાવના કિનારે સડક્યો હતો બાજુમાં એને અમે પાણીનો માર્ગ ફરી આગને કવર કરી લીધી છે અને કંટ્રોલમાં લઈને એ ની બચાવી દીધી અહીંયા કોઈ માલિક કે અહીંયાની દીવારા કોણ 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 જણાતો ના કે આ છોરો કોણ ના કે કે અને કોણ છે આનો નિમણતા કોઈ જાનની નુકસાન અહીંયા જાનની કે જેલ કુછ પીને કઈ નતી પણ પોલીસની કમિટી આ કેછરામાં આગ લાગે અને રાતની સવારેને કોઈ ના જોયું તો કીધું કરને મને માં તમને આગર કોર્પોરેશનને કઈ જાણ કરી છે સાહેબ કોર્પોરેશનને અમને પહેલી વાર અહીંયા કોમ મળ્યો છે કે આ અહીંયા